ये कंसेप्ट है अंडर नगर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत। यहाँ पे उन्होंने कुछ बाइसिकल्स लगा लिए हैं जो कुछ क्लेम करते हैं ये कुछ मिनट के लिए फ्री है, फिर उसके बाद दे आर गोइंग टू चार्ज। कुछ ऐप है इसके ज़रिए इसको अनलॉक करना है। यहाँ पे इन्होंने इसका एक चैट बोट है, इस नगर में डाउनलोड ये ऐप करनी है, पहले फिर स्कैन करना है, फिर राइट के लिए जाना है। फिर टाइमिंग के हिसाब से 30 मिनट्स फ्री है, 10 मिनट्स के लिए 120 मिनट्स के लिए 10 रुपीज़, 3 हाफ एंड 2 एंड 3 हाफ के लिए 25 रुपीज़। फिर ऐसे ही ये कोई वेबसाइट है डाउनलोड करनी, फिर यहाँ पे स्कैन करना है। तो साइकिल तो ठीक ठाक है। ये यहाँ श्रीनगर में है, आप आ सकते हो सिल्क फैक्ट्री के पास। वो बहुत सगों पे इन्होंने